Good morning, class 7th. English literature today. Open your books. Chapter number 3, page number 19, The Selfish Giant and His Garden. Every afternoon, as they were coming from school, the children used to go and play in the giant's garden. So, this is a story about giant's garden. While returning from school, the children used to go there and play for some time and then they go to their homes. The next paragraph is the description of the giant's garden. It was a large, lovely garden with soft green grass. Here and there over the grass stood beautiful flowers like stars, and there were 12 peach trees that in the springtime broke out into delicate blossoms of pink and pearl, and in the autumn bore rich fruit. So it was a very lovely and beautiful garden. Bahut sundar garden tha. Pure garden mein soft green grass nikli hui thi. Theek hai? Aur us grass ke beech beech mein se beautiful, beautiful flowers nikalte rehte the. And it seems like stars in the sky. Jaise stars chamakte hain sky mein, usi tarah se grass ke beech mein se flowers bloom karte the. Okay? Blossom karte the. And there were 12 peach trees. 12 peech trees the, jisme ke springtime mein pink and pearl color ke flowers hote the. Aur autumn time mein, उनके ऑटम सीजन में उनमें क्या होते थे, फ्रूट्स होते थे. स्प्रिंग एंड ऑटम आर सीजन्स. क्लियर. द बर्ड्स सैट ऑन द ट्रीज एंड sang सो स्वीटली दैट द चिल्ड्रन यूज्ड टू स्टॉप देयर गेम्स इन ऑर्डर टू लिसन टू देम. हाउ हैप्पी वी आर हियर, दे क्राइड टू ईच अदर. बर्ड्स ट्रीज पे रहती थी एंड दे कीप ऑन सिंगिंग. सिंगिंग मीन्स they keep on twittering and chirping, but their twittering and chirping were so sweet. Unki awaaz jo wo chehakti rehti thi wo itni meethi hoti thi ki wahan pe jo bacche khelte rehte the, they used to stop playing. Kyun? Ki wo dhyan se utni surili awaaz ko sun sake. Clear? And sare bacche ye sochte the ki how happy we are here, hum sab yahan kitne khush hain. One day the giant came back. He had been to visit his friend the Cornish ogre and had stayed with him for 7 years. After the 7 years were over, he had said all that he had to say, for his conversation was limited, and he determined to return to his own castle. When he arrived, he saw the children playing in the garden. One day the giant came back. Jiska wo garden tha, wo giant wapas aa gaya. कहाँ से वापस आ गया? He went to his friend's place for 7 years. वो अपने दोस्त के यहाँ गया था 7 साल के लिए. और 7 साल में when he had finished all his talk, सब तरह की बातें उसने अपने फ्रेंड से कर ली, तो he decided to return to his own castle. ठीक है, वो अपने कैसल में वापस आने का उसने डिसीजन लिया. और जब वो यहाँ पे आया तो उसने क्या देखा कि उसके गार्डन में बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं. सो वॉट हैपेंड, ही बिकेम एंग्री. वॉट आर यू डूइंग हियर, ही क्राइड इन अ वेरी ग्रफ वॉइस एंड द चिल्ड्रन रैन अवे. उसने आते ही बच्चों पे नाराज होकर पूछा, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? और बहुत ही रूड और ग्रफ वॉइस में, बहुत ही हार्श वॉइस में उसने ये क्वेश्चन किया. तो सारे बच्चे वहाँ से भाग गए. द चिल्ड्रन रैन अवे. माई ओन गार्डन इज माई ओन गार्डन, सेड द जायंट. Anyone can understand that, and I will allow nobody to play in it but myself. So he built a high wall around it and put up a notice board. Trespassers will be prosecuted. अब उसने कहा, ये मेरा गार्डन है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं खेलूँगा, और मैं किसी को परमिशन नहीं देता हूँ कि वो यहाँ पे आके खेले. और ऐसा कहते हुए उसने गार्डन के चारों तरफ हाई वॉल, ऊंची दीवार बना दी, और वहाँ पे एक नोटिस बोर्ड लगा दिया. नोटिस बोर्ड पे क्या लिखा हुआ था? ट्रेसपासर्स विल बी प्रोसिक्यूटेड. नाउ हु आर ट्रेसपासर्स?
ट्रेसपासर्स वो लोग होते हैं, दोज पर्सन्स जो किसी की प्रॉपर्टी पे विदाउट परमिशन एंटर करते हैं, उनको हम ट्रेसपासर्स कहते हैं और इस एक्शन को हम ट्रेसपासिंग कहते हैं। नाउ व्हाट इज प्रोसिक्यूटेड? प्रोसिक्यूटेड एक लीगल वर्ड है, दैट मीन्स कि जो ट्रेसपासिंग करेगा उसके अगेंस्ट हम स्ट्रिक्ट एक्शंस, लीगल एक्शंस लेंगे। लीगल एक्शंस मीन्स बाय लॉ, अकॉर्डिंग टू लॉ जो भी पनिशमेंट होगी वो उसको मिलेगी। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ, इस लाइन का मीनिंग हुआ कि जो भी बाउंड्री को क्रॉस करके बिना परमिशन के अंदर आएगा उसके अगेंस्ट में एक्शन लिया जाएगा। ठीक है, ट्रेसपासर्स विल बी प्रोसिक्यूटेड। ही वॉज अ वेरी सेल्फिश जायंट, द पुअर चिल्ड्रन हैड नाउ नो वेयर टू प्ले, दे ट्राइड टू प्ले ऑन द रोड बट द रोड वॉज वेरी डस्टी एंड फुल ऑफ हार्ड स्टोन्स एंड दे डिड नॉट लाइक इट। अब क्योंकि वो अकेले खेल रहा था तो ऑफकोर्स ही वॉज अ सेल्फिश जॉइंट। क्यों सेल्फिश था? वाई? बिकॉज ही डिड नॉट परमिट द चिल्ड्रेन टू प्ले इन हिज गार्डन, उसने चिल्ड्रेन को मना कर दिया था एंड नाउ चिल्ड्रेन के पास कोई जगह नहीं थी जहाँ पे वो खेल सके, और वो चारों वो रोड पे खेलने की कोशिश की उन्होंने लेकिन वो नहीं खेल पाए बिकॉज द रोड वॉज फुल ऑफ डस्ट, डस्टी थी बहुत एंड देयर वर हार्ड स्टोन्स जिससे उनके पैरों में चोट लग जाती थी, उनको पसंद नहीं आया। दे यूज टू वॉन्डर राउंड द हाई वॉल व्हेन देयर लेसन्स वर ओवर एंड टॉक अबाउट द ब्यूटिफुल गार्डन इनसाइड। ठीक है, तो जब भी उनके लेसन्स ख़त्म हो जाते थे, स्कूल से छुट्टी हो जाती थी, तो उस हाई वॉल के चारों तरफ वो घूमते रहते थे और बातें करते थे। क्या बात करते थे? हाउ हैप्पी वी वर देयर, दे सेड टू ईच अदर, वो आपस में कहते थे कि हम वहाँ पे कितने खुश थे। देन द स्प्रिंग केम एंड ऑल ओवर द कंट्री देयर वर लिटिल ब्लॉसम्स एंड लिटिल बर्ड्स, ओनली इन द गार्डन ऑफ द सेल्फिश जायंट इट वॉज स्टिल विंटर। The birds did not care to sing in it as there were no children and the trees forgot to blossom. फिर क्या हुआ? Spring का season आया। Spring के season की speciality होती है कि चारों तरफ beauty add हो जाती है। ठीक है, flowers खिलने लगते हैं, flowers खिलते हैं तो birds happy होती हैं, they start singing, butterflies दिखाई देती है, मतलब all round it's beauty beauty everywhere। ठीक है, तो spring here, चिल्ड्रन, स्प्रिंग हियर मीन्स हैप्पीनेस। ठीक है, स्प्रिंग मतलब हुआ हैप्पीनेस, हैप्पीनेस होती है, स्प्रिंग आता है तो सब खुश होते हैं। ठीक है, जॉय हैप्पीनेस डिनोट करता है स्प्रिंग। एंड विंटर, विंटर क्या डिनोट करता है? विंटर डिनोट करता है सैडनेस, ग्लूमीनेस। ठीक है, साइलेंस, डीप साइलेंस, ये सब विंटर की खासियत है। ठीक है, ठंड में क्या होता है? कोई बाहर नहीं निकलता। ठीक है ना, तो एकदम डीप साइलेंस वो विंटर, सैडनेस एंड ग्लूमिनेस इज डिनोटेड बाय विंटर एंड स्प्रिंग। स्प्रिंग क्या बताता है? हैप्पीनेस बता रहा है। ठीक है, द बर्ड्स डिड नॉट केयर टू सिंग इन इट एज देयर वर नो चिल्ड्रन। ठीक, तो अब क्या हुआ? जायंट के गार्डन में स्प्रिंग आया ही नहीं और बाकी सारी कंट्री में स्प्रिंग आ गया। क्यों नहीं आया स्प्रिंग वहाँ पे? क्योंकि वहाँ पे बच्चों को खेलने की परमिशन नहीं थी, इसलिए वहाँ पे किसी तरह की हैप्पीनेस नहीं आई, स्प्रिंग नहीं आया। मींस वहाँ पे फ्लावर्स भी नहीं खिले, वहाँ पे बर्ड्स आना नहीं चाहती थी और ट्रीज़ फॉरगॉट टू ब्लॉसम, और ट्रीज़ जो हैं वो फूल खिलाना ही भूल गए कि उनके ऊपर फूल भी खिल जाए। क्यों? क्योंकि उनका मन ही नहीं होता था, दे वर सैड। वाई? बिकॉज दे वर नो चिल्ड्रेन, चिल्ड्रेन के आने से उन्हें अच्छा लगता था। Once a beautiful flower put its head out from the grass, but when it saw the notice board, it was so sorry for the children that it slipped back into the ground again and went off to sleep. एक दिन एक beautiful flower grass में से झांक के बाहर निकला, लेकिन जैसे ही वो बाहर निकला उसने notice board देखा और notice board देखने के बाद वो वापस से grass के अंदर चला गया। क्यों चला गया? Because he was so sorry फॉर द चिल्ड्रेन, उसे बहुत बुरा लगा बच्चों के बारे में सोच के और इसलिए वो दोबारा से वापस अंदर चला गया एंड ही वेंट टू स्लीप, सोने चला गया। द ओनली पीपल हु वर प्लीज्ड वर द स्नो एंड द फ्रॉस्ट, स्प्रिंग हैज फॉरगॉटन दिस गार्डन दे क्राइड, सो वी विल लिव हियर ऑल द ईयर राउंड। अब तो हैप्पी कौन था? चिल्ड्रेन सैड थे, ट्रीज सैड थे, बर्ड सैड थी, हैप्पी कौन था?
The only people who were pleased means happy were the snow and the frost. बर्फ तो हैप्पी होगी, विंटर उसका सीजन है, और फ्रॉस्ट भी हैप्पी होगा क्योंकि विंटर उसका सीजन भी है. स्प्रिंग हैज़ फॉरगॉटन दिस गार्डन, उसने स्नो और फ्रॉस्ट ने कहा कि स्प्रिंग तो इस गार्डन को भूल ही गया है, तो हम यहाँ पे पूरे साल रह सकते हैं. ठीक है, द स्नो कवर्ड अप द ग्रास विद हर ग्रेट वाइट क्लोक एंड द फ्रॉस्ट पेंटेड ऑल द ट्रीज सिल्वर. स्नो ने पूरी ग्रास को ढक लिया, है ना, ऐसा लग रहा था कि ग्रास पे वाइट कलर का क्लोक, वाइट कलर का रोब, क्लोक इज अ लॉन्ग कोट जिससे पूरी बॉडी कवर हो जाती, तो ऐसा लग रहा था कि स्नो ने पूरी ग्रास को कवर कर लिया है. एंड द फ्रॉस्ट पेंटेड ऑल द ट्रीज सिल्वर, और सारे के सारे ट्रीज पे फ्रॉस्ट ने सिल्वर पेंट कर दिया था, मतलब वो उसने पूरी ट्रीज को पे छा गई थी, वो ट्रीज को उसने कवर अप कर लिया था. ठीक है, देन दे इनवाइटेड द नॉर्थ विंड टू स्टे विद देम एंड ही केम. अब और एड ऑन हो गया, उन लोगों ने क्या किया, नॉर्थ विंड को इनवाइट कर दिया. ठीक है, कि तुम भी यहाँ पे आ जाओ जायंट्स गार्डन में हमारे साथ रहने, और वो आ गया. ही वॉज रैप्ड इन फर्स एंड ही रोड ऑल डे अबाउट द गार्डन एंड ब्लू द चिमनी पॉट्स डाउन. This is a delightful spot, he said. We must ask the hail on the visit. So the hail came. Ab north wind wahan pe aaya. He was wrapped in furs aur wo sare din garden mein kya karta rehta tha, roar karta rehta tha, matlab garajta rehta tha. Jab tez hawaein chalti hai to kaisi awaaz aati hai, aise lagta hai na kuch garaj raha hai. To wo sare din garden mein ghoom ghoom ke he used to roar, garajta rehta tha. एंड सारे चिमनी पॉट्स को ब्लो डाउन करता रहता था, बंद करता रहता था, बुझाता रहता था. और उसने क्या किया, उसने सोचा कि ये बहुत डिलाइटफुल स्पॉट है, ये बहुत अच्छा स्पॉट है हमारे लिए, और हम हेल को भी इनवाइट करते हैं. हेल क्या होता है, हेल माने ओले गिरना. ठीक है, जो बर्फ गिरती है स्काई से पटपट पटपट की आवाज़ आती है, तो हेल होता है ओले गिरना. ठीक है, तो उसने उसको भी बुला लिया, मतलब एक्सट्रीम विंटर्स आने लगी वहाँ पे स्प्रिंग के सीज़न में भी. Every day for 3 hours he rattled on the road on the roof of the castle till he broke most of the slates, and then he ran round and round the garden as fast as he could go. He was dressed in grey and his breath was like ice. Ab hail aaya to kya kar raha tha, every day for 3 hours 3 ghante tak wo bas girte hi jata, ole girte hi jate, barasta hi jata tha. ठीक है, और क्या होता था, खूब ज़ोर से आवाज़ आती है जब ओले गिरते, तो कैसी आवाज़ आती है, पट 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 पट, आसमान से बर्फ़ गिरेगी कैसी आवाज़ आएगी, बहुत तेज़ आवाज़ आती है, सबने सुनी होगी. ठीक है, और वो गिरती कहाँ पे, हमारी छतों पे गिरती है, तो वो कैसल के रूफ पे गिरती थी, और इतनी तेज़ लगातार गिरती रहती थी कि जो स्लेट्स जो खपरेल लगी रहती हैं रूफ पे वो टूट भी जाती थी, इतनी तेज़ से हेल बरसता रहता था वहाँ पे. ठीक है, और फिर वो क्या करता था, वो पूरे गार्डन में भी अपना कवर कर लेता था, रैन करके पूरा कवर. ही वॉज ड्रेस्ड इन ग्रे, और उसकी सांसें, वो ग्रे कलर का दिखता था, और उसकी सांसें जो थी वो बर्फ की तरह ठंडी थी, वो तो होंगी बिकॉज ही वॉज हेल, इतना भयानक था वो, एकदम चिलिंग कोल्ड. आई कैन नॉट अंडरस्टैंड वाई द स्प्रिंग इज सो लेट इन कमिंग, सेड द सेल्फिश जायंट एज ही सैट एट द विंडो एंड लुक्ड आउट एट हिज कोल्ड वाइट गार्डन. I hope there will be a change in the weather. अब जो जायंट था वो अपने घर में बैठा बैठा ये सोच रहा था, अपनी विंडो पे बैठा बैठा, कि I cannot understand कि अभी तक स्प्रिंग क्यों नहीं आया, मुझे समझ ही में नहीं आ रहा स्प्रिंग क्यों नहीं आया है. और वो अपने वाइट गार्डन को देख के बड़ा ही दुखी हो रहा था. ठीक है, और उम्मीद कर रहा था कि वेदर में कुछ चेंज हो जाए और स्प्रिंग आना शुरू हो, कुछ समर्स आना शुरू हो. बट द स्प्रिंग नेवर केम नॉर द समर. द ऑटम गेव गोल्डन फ्रूट टू एवरी गार्डन बट टू द जायंट्स गार्डन शी गेव नन. ही इज टू सेल्फिश, शी सेड. सो इट वॉज ऑलवेज विंटर देयर एंड द नॉर्थ विंड एंड द हेल एंड द फ्रॉस्ट एंड द स्नो डांस्ड अबाउट थ्रू द ट्रीज. वो विश तो कर रहा था लेकिन ना स्प्रिंग आया ना समर आया. ऑटम ने हर गार्डन में गोल्डन फ्रूट दिया लेकिन जायंट के गार्डन में कोई फ्रूट नहीं, कोई फ्लावर्स नहीं, बिकॉज उसने कहा कि जायंट बहुत सेल्फिश है तो हम अपनी ब्लेसिंग्स उसको नहीं देंगे. ठीक है, और
क्या हो गया उसकी वजह से, जब स्प्रिंग आया नहीं, समर आया नहीं, तो इट वॉज ऑलवेज विंटर देयर एंड एवरी वन इंक्लूडिंग द जायंट वॉज सैड एंड हु वर हैप्पी हेल वॉज हैप्पी, नॉर्थ विंड वॉज हैप्पी, स्नो वॉज हैप्पी एंड द फ्रॉस्ट वॉज हैप्पी. ठीक है, ओनली दीज फोर वॉज हैप्पी एंड एवरी थिंग एंड एवरी वन वॉज सैड. One morning, the giant was lying awake in bed, and when he heard some lovely music, it sounded so sweet to his ears that he thought it must be the king's musicians passing by. It was really only a little linnet singing outside his window, but it was so long since he had heard a bird sing in his garden that it seemed to him to be the most beautiful music in the world. अब एक सुबह क्या हुआ? जब जायंट उठ के अपने बेड पे बैठा हुआ था, क्योंकि बाहर तो बहुत ठंड थी ना, तो वो गार्डन में तो जा नहीं रहा था, तो उसे एक लवली म्यूज़िक सुनाई दिया. और वो लवली म्यूज़िक उसके कान को इतना स्वीट लगा, उसको सुनने में इतना अच्छा लगा, कि उसे ऐसा लगा कि ज़रूर कोई किंग का म्यूजिशियन जो है यहाँ से पास कर रहा है म्यूज़िक बजाते हुए, इसलिए वो मुझे इतना लवली म्यूज़िक लग रहा है. बट एक्चुअली क्या था, वो सिर्फ एक सिंपल लिनेट बर्ड थी जो कि उसके विंडो के बाहर गा रही थी. और क्योंकि जायंट ने इतने टाइम से स्प्रिंग देखा ही नहीं था, समर देखा ही नहीं था, ठीक है, हैप्पीनेस देखी ही नहीं थी, बस उसको आवाज़ें किसकी सुनाई दे रही थी, नॉर्थ विंड की सुनाई दे रही थी, हेल की सुनाई दे रही थी, तो उसको वो लिनेट की वॉइस ही इतनी इतनी ब्यूटीफुल लगी, इतना अच्छा लगा उसको, बिकॉज इट वॉज अ लॉन्ग टाइम, क्योंकि बहुत टाइम हो गया था कि उसने इतनी मीठी कोई वॉइस सुनी हो, कोई साउंड सुनी हो, तो इसलिए उसे लग रहा था कि ये पूरे वर्ल्ड का मोस्ट ब्यूटीफुल म्यूजिक है. सो चिल्ड्रेन, वी विल स्टॉप आवर सेशन टुडे एंड कंटिन्यू द चैप्टर इन आवर नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू.